सोचा था सिंपल मेडिसिन चीप मिलेगी। रिसर्च के हिसाब से बिल देखा तो शॉक लग गया। सिंपल सी कफ सिरप या एंटीबायोटिक्स विदाउट इंश्योरेंस यूएसए में 200 से $500 तक पड़ सकती है। इवन डेली मेडिसिन का बिल कभी कभी एक फुल मील से ज़्यादा हो जाता है। इंश्योरेंस कवर से थोड़ा कम पड़ेगा, लेकिन विदाउट इंश्योरेंस पूरा पैसा आपको ही पे करना पड़ता है। अगर चाहते हो मैं बताऊं कैसे यूएसए में मेडिसिन सेव करें, तो कमेंट करें और मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको टिप्स दूंगी। दोस्तों, अगर आपको भी मेरे इस तरह के यूज़फुल वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को फॉलो कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और कमेंट में अपनी राय दीजिए। थैंक यू।